चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटे को दबाना ना भूलें। वीडियो कैसा लगा ये कमेंट में हमें ज़रूर बताएं। मैं बीकानेर से राकेश शर्मा। आज का ब्लॉग जो हम बना रहे हैं वह 14709 बीकानेर से पुरी। जो बीकानेर से पुरी है ये ट्रेन 28 अप्रैल 2013 को चली थी और इसका ट्रेवल टाइम है 40 घंटा 30 मिनट और 30 इसके हॉल्ट है। जहाँ तक इसके लोको की बात करें तो लोको इसका बीकानेर से सवाई माधोपुर तक तो WDP4B, WDP4D, WDP4D4 जो सभी प्रकार के WDP EMD इंजन है जो कि भगत की कोटि के लगते हैं। सवाई माधोपुर से संबलपुर तक वो है विशाखापट्टनम का WAP7 इंजन, इसको इलेक्ट्रिक इंजन इसको ड्रैग करके हॉल करके लेके जाता है और संबलपुर से पुरी तक फिर आगे विशाखापट्टनम का ही WAP7 या WAP5 इसको ड्रैग करके ले जाता है। इसके 30 हॉल्ट है और 40 घंटा 30 मिनट इसका ट्रेवल टाइम है और इसमें पेंट्री कार की सुविधा उपलब्ध नहीं है। तो देखिए दोस्तों, आने को है, एंजॉय कीजिए, संडे का एंजॉय लीजिए। आशा है आप लोगों को यह वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो के बारे में अपने विचार कमेंट के रूप में लिखना मत भूलें। वीडियो को लाइक करने के साथ साथ दूसरों के साथ शेयर भी करें।
जो नए लोग हैं उनसे अनुरोध करना चाहूँगा कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि भविष्य के सभी वीडियोज़ आप सरलता से देख सकें। धन्यवाद।